जुम्मा का दिन तमाम दिनों का सरदार है। जुम्मा का दिन ईद के दिन की तरह होता है। जुम्मा के दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया। जुम्मा के दिन की बरक़ात उम्मत मुहम्मदिया को ख़ास तौर पर इनायत की गई। जुम्मा के दिन में एक ऐसी ख़ास घड़ी होती है जिसमें दुआएं कबूल होती हैं। जुम्मा के दिन का ख़ास अमल दुरूद शरीफ है। जुम्मा के दिन जन्नत में हुस्न जमाल का बाजार लगेगा। जुम्मा के दिन ही क़यामत कायम होगी। जुम्मा का दिन गुनाहों की माफ़ी का दिन है। जुम्मा के दिन मौत का आना सआदत और खुशबख्ती की अलामत है। सुभान अल्लाह।